बालाघाट जिले में मानसून सक्रिय हो गया है, जिससे जिले में झमाझम बारिश हुई है और लोगों को भीषण गर्मी से राहत मिली है। इस बारिश से किसानों के चेहरे भी खिल उठे हैं। मानसून विभाग ने आज भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। वहीं 26 और 27 जून को भारी बारिश के साथ तूफान और बिजली गिरने की संभावना जताई गई है।